दोस्तों, समुद्र से कैप्चर की हुई कुछ ऐसी आवाज़ें सामने आईं जिसने लोगों को हैरान कर दिया। ऐसा बताया जाता है ये आवाज़ समुद्र के अंधेरे में रहने वाले कुछ रहस्यमयी दानवों की है। दोस्तों, ये तो आप सभी जानते हैं कि समुद्र जितना गहरा है उसमें छिपे रहस्य उससे भी गहरे हैं, जिसे वैज्ञानिक भी आज तक सॉल्व नहीं कर पाए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी भयानक और रहस्यमयी आवाज़ को सुनाएंगे जिसे 90s में नोवा साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।